गाड़ी की डिमांड करें पे जी? 2.5 लाख डिमांड कर रहे हैं माशाल्लाह। धंधो हो हीरा हीरा जी माशाल्लाह 2.5 लाख डिमांड कर रहे हैं। आगे जी चिट्टे ना चिट्टे तो 2.40 जी डिमांड कर रहे हैं। बेहतरीन चीज़ है और खूबसूरत माशाल्लाह चेक कर सकते खूबसूरत चीज़ है जी माशाल्लाह बेहतरीन बछड़े। कितने 3 दाने जी आज? बाकी घर खड़े बाकी जी घर खड़ोते जी माशाल्लाह। चिट्टे दे के डिमांड कराने पे इसनी 2.5 लाख माशाल्लाह बेहतरीन चीज़ है जी। और आगे जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे उम्मीद खैरियत से होंगे। तलगांव मंडी मौजूद हैं जी, ताज़ा अपडेट शेयर करेंगे। तो आज बछड़ों की मंडी लगी है जी, खूबसूरत देसी बछड़े आपके लाए हैं जी। तो आप भाई से रिक्वेस्ट हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दिया करें। बाकी की मंडी की लोकेशन ज़िला तलगांव के मकाम पर ये मंडी लगती है जी, शैल पंप बाईपास रोड के साथ शहर से तकरीबन 2 से 2.5 किलोमीटर आगे जी। सुनाओ क्या हाल है भाईजान? 2 ही बच्चे रह गए। कितने गांव हैं जी आज? जी माशाल्लाह चेक करो। बाकी 6 लोग हैं। बाकी 6 लोग 2 दाने माशाल्लाह बेहतरीन चीज़ है खूबसूरत चेक कर सकते हैं जी। माशाल्लाह चेक करो जी खूबसूरत और बेहतरीन चीज़ है। इन्होंने डिमांड करें पे भाई? 1,33,000 डिमांड कर रहे हैं और बेहतरीन चीज़ है माशाल्लाह खूबसूरत। 1,33,000 डिमांड कर रहे हैं। रब्ता करके आप ले सकते हैं जी। बेहतरीन चीज़ है माशाल्लाह चेक करें खूबसूरत और बेहतरीन बछड़े माशाल्लाह। ये चेक करें ये माशाल्लाह आज माशाल्लाह बेहतरीन और खूबसूरत चेक करो माशाल्लाह खूबसूरत। और भाईजान केड़ी केड़ी तुम मंडी कराने हो? मैल बहन ना माल गाड़ी मौजूद है ना जी? रब्ता नंबर लिखा दो ना। 0313 5613 227 रब्ता नंबर लिखा देता जी, कुछ रब्ता कर सकते हैं। बेहतरीन फुर्तीले बिल्कुल सली ना चेक करा देते लेना मन तो रब्ता कर सकते हैं माशाल्लाह। ये चेक करें खूबसूरत आप चेक करो माशाल्लाह। ये चेक करें जी माशाल्लाह चेक कर सकते हैं जी बेहतरीन चीज़ और खूबसूरत। गार्डन की डिमांड करें पे जी? 2.5 लाख डिमांड कर रहे हैं माशाल्लाह। धंधो हो हीरा हीरा जी माशाल्लाह 2.5 लाख डिमांड कर रहे हैं। आगे जी चिट्टे ना चिट्टे तो 2.40 जी डिमांड कर रहे हैं। बेहतरीन चीज़ है और खूबसूरत माशाल्लाह चेक कर सकते हैं खूबसूरत चीज़ है। रब्ता नंबर लिखा दो 0331 8857 813 रब्ता नंबर लिखा देता जी, तो रब्ता कर सकते हैं। बेहतरीन बछड़े और खूबसूरत चेक कर सकते हैं माशाल्लाह बेहतरीन चीज़ है जी माशाल्लाह बेहतरीन बछड़े। कितने 3 दाने जी आज? बाकी घर खड़े बाकी जी घर खड़ोते जी माशाल्लाह। चिट्टे दे के डिमांड कराने पे इसनी 2.5 लाख माशाल्लाह बेहतरीन चीज़ है जी। और आगे जी इस बच्चे ने जी 2,40,000 माशाल्लाह खूबसूरत। आगे इस बच्चे ने भी 2,40 इसने भी 2,40 जी इसने भी 2,40 जी माशाल्लाह खूबसूरत और बेहतरीन बछड़े। रब्ता नंबर लिखा दो ना 0308 570 3905 माशाल्लाह बेहतरीन बछड़े। ये हाजी तलगांव मंडी हाजी अहमद नवाज बेहतरीन और खूबसूरत माशाल्लाह।
चेक कर सकते हैं खूबसूरत फुर्तीले और बड़े बछड़े हैं इलेक्शन जी 2025 बाकी जमाल आप चेक कर सकते हैं ये बेहतरीन चीज बाकी बछड़े चेक कर सकते हैं खूबसूरत माशाल्लाह और बेहतरीन चीज़ रब्ता करके ले सकते हो ये 1.5 लाख रुपये 1.5 लाख रुपया माशाल्लाह रगे अगले ना भी 1.5 रगे काले ना चौवन जड़ा ना 1,33,000 रुपये चौवन 1,33,000 माशाल्लाह बेहतरीन चीज़ हम चेक करा देते हैं खूबसूरत माशाल्लाह डिमांड अंदाज देती जी रब्ता करके ले सकते हो छोटे फुर्तीले बछड़े माशाल्लाह और बेहतरीन चीज़ माशाल्लाह चेक कर सकते हो चेक करो जी माशाल्लाह खूबसूरत फुर्तीले और देसी बछड़े तलागंग मंडी से माशाल्लाह रब्ता नंबर लिखा दे जी 0306 0306 57 57 83 83 864 864 रब्ता नंबर लिखा था जी रब्ता कर सकते हो किस जगह तो आया जी तुम यही तो है जी माशाल्लाह बेहतरीन बछड़े हैं माशाल्लाह खूबसूरत चीज़ है माशाल्लाह रब्ता करके उसे ले सकते हैं ये माशाल्लाह हाँ जी माशाल्लाह चेक करो बेहतरीन बछड़े